बस आज नहीं छोड़ूंगी इन दोनों को। जरा जल्दी। क्या हुआ? ये गोभी आलू की सब्जी कब की बड़ी है? ये कल की है ना मम्मा, आपने बोला था आज पराठे बनने हैं, लेकिन फिर आज बनाए नहीं, ताजा नाश्ता बन गया था। और ये ग्वार फली ये कब खानी है? ये तो कल रात को बनी थी ना, इसमें प्याज लहसुन है, आज हम खाते ही नहीं है। अरे हे भगवान, और ये तरबूज कटा हुआ कब से बड़ा हुआ, कब खाओगी? अरे ये कल रात को हमने निकाला था खाने के लिए, लेकिन इतना ठंडा था ना, फिर हमें कोल्ड हो जाता, इसलिए नहीं खाया हमने। हाँ, और फिर दांत में भी दर्द होता है ठंडा ठंडा खा के। ओए होए, ये सारा सामान लाएंगी, बनाएंगी, सड़ाएंगी और फिर फेंक देंगी।